हेलो फ्रेंड्स, आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे कोरोटकॉफ साउंड के बारे में। ये जो कोरोटकॉफ साउंड्स होते हैं ये हमारे जब हम किसी का बीपी मॉनिटर करते हैं उस टाइम पे प्रोड्यूस होते हैं। उस टाइम पे जो साउंड्स प्रोड्यूस होते हैं उन्हें हम कोरोटकॉफ साउंड्स के नाम से जानते हैं। ठीक है, जैसा कि आप लोग को पता होगा, जब हम कभी भी किसी पेशेंट का बीपी मॉनिटर करते हैं तो हम मेनली दो साउंड्स के लिए चेक करते हैं। एक, जब हम बीपी कफ को रिलीज़ करते हैं तो पहला साउंड, और जब हम बीपी कफ को फुल रिलीज़ करते हैं तो उसका जो लास्ट साउंड आता है वो मेनली हम देखते हैं। तो इनके बीच में जो टोटल जो फेजेस होते हैं साउंड्स के, उन फेजेस को हम बोलते हैं कोरोटकॉफ साउंड। ठीक है, हम स्टार्ट करते हैं। इंट्रोडक्शन। द सीरीज ऑफ साउंड्स फॉर विच द नर्स लिसन्स व्हेन असेसिंग द ब्लड प्रेशर आर कॉल्ड कोरोटकॉफ साउंड्स। जैसे हमने बताया कि बीपी मॉनिटरिंग के टाइम पे जिस साउंड्स को हम लिसन करते हैं उन्हें हम बोलते हैं कोरोटकॉफ साउंड। द नंबर इन ब्लड प्रेशर रिटर्न इन अपर पार्ट इंडिकेट्स फर्स्ट साउंड हर्ड एंड लोअर पार्ट लास्ट साउंड हर्ड। हम क्या करते हैं, जब हम बीपी मॉनिटर करते हैं तो जब हम बीपी कफ जब हम फुल्ली इन्फ्लेट कर देते हैं, उसका जब हम उसको रिलीज़ करना चालू करते हैं तो जो सबसे पहली साउंड हमें सुनाई देती है वो हम उस टाइम पे कितना प्रेशर है वो हम देखते हैं। और जो लास्ट, जब हम बीपी कफ को फुल्ली डिफ्लेट कर चुके होते हैं तो हम देखते हैं हमारे लास्ट साउंड जो सुनाई देती है कौन से प्रेशर पे। तो हमारा जो सबसे पहला होता है वो जो सबसे पहली साउंड सुनाई देती है उसे हम बोलते हैं सिस्टोलिक प्रेशर। जो हमारी लास्ट साउंड सुनाई देती है उस टाइम पे जो प्रेशर होता है उसे हम बोलते हैं डायस्टोलिक प्रेशर। ठीक है। फेजेस ऑफ कोरोटकॉफ साउंड। इट इन्वॉल्व्स मेनली 5 phases स्टार्टिंग फ्रॉम क्लियर टैपिंग साउंड टू साइलेंस। फेज 1, 2, 3 एंड 4 एंड 5। हमारे टोटल कोरोटकॉफ साउंड में 5 फेजेस होते हैं। ये स्टार्ट होता है हमारा क्लियर टैपिंग साउंड से लेकर साइलेंस तक। मतलब जब हम बीपी कफ को रिलीज़ करते हैं तो वहाँ पे क्लियर टैपिंग साउंड रहती है। जब फुली डिफ्लेट कर चुके होते हैं तब हमें वहाँ पे साइलेंस आ जाता है। ठीक है, हमें कोई भी साउंड नहीं देती। तब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला फेज 1, कैरेक्टराइज्ड बाय द फर्स्ट अपीयरेंस ऑफ फेंट बट क्लियर टैपिंग साउंड्स दैट ग्रेजुअली इंक्रीज इन इंटेंसिटी। फर्स्ट टैपिंग साउंड इज सिस्टोलिक। तो फेज़ 1 में हमारी जो साउंड सुनाई देती है वो हमारी क्लियर टैपिंग साउंड होती है। यहाँ पे हम जब बीपी को डिफ्लेट करते हैं, बीपी कप पे प्रेशर रिलीज़ करते हैं तो हमारी जब ब्लड सप्लाई जो होती है थोड़ी थोड़ी चालू हो जाती है। तो जो ब्लड सप्लाई जब चालू होती है तो उस प्रेशर को हम बोलते हैं सिस्टोलिक प्रेशर। ये हमारी जो साउंड्स होती है वो क्लियर टैपिंग साउंड्स आती हैं। ठीक है, वो ये ग्रेजुअली इंक्रीज़ करती है इंटेंसिटी में। ठीक। फेज 2, कैरेक्टराइज्ड बाय मफल्ड और स्विचिंग साउंड। दिस साउंड में टेम्परली डिसअपियर। Disappearance of sound in later part of phase 1 and phase 2 is called auscultatory gap। मतलब कि हमारे जो फेज 2 में साउंड्स आती हैं ये हमारी स्विचिंग और मफल्ड साउंड होती है। ठीक है, तो हमारी ये बीच में टेम्परली गायब भी हो जाती है, साइलेंस हो जाता, नहीं सुनाई देती है। हमारा फेज़ 1 के लास्ट में और फेज़ 2 की स्टार्टिंग के बीच में जो साइलेंस आ जाता है, जब हमें कोई भी साउंड नहीं देती उसे हम बोलते हैं ऑस्कल्टेटरी गैप। जैसे हम पिक्चर में देख सकते हैं कि हमारा जब सिस्टोलिक साउंड स्टार्ट हुई उसका जब हमारा नेक्स्ट साउंड स्टार्ट हुई उसके बीच जो गैप आ रहा है उसे हम बोलते हैं ऑस्कल्टेटरी गैप। ठीक है। फेज 3, कैरेक्टराइज्ड बाय डिस्टिंक्ट लाउड साउंड एज द ब्लड फ्लोज फ्रीली थ्रू एन इंक्रीजिंगली ओपन आर्टरी। यहाँ पे जो हमें साउंड सुनाई देती है वो हमारी एकदम क्लियर लाउड साउंड होती है। ठीक है, तो हमारी जो साउंड होती है यहाँ पे जो ब्लड फ्लो होता है वो हमारा फ्रीली ब्लड फ्लो हो रहा था, आर्टरी से हम उसको डिफ्लेट कर चुके होते हैं कफ को। ठीक है। फेज 4, characterized by distinct abrupt muffling sound with a soft blowing quality. In adults, onset of this phase is considered to be the first diastolic pressure। मतलब कि हमारी जो फेस में जो साउंड सुनाई देती है वो हमारी डिस्टिंक्ट एब्रप्ट साउंड होती है, बहुत सॉफ्ट साउंड। ठीक है, हमारी जो हमें यहाँ पे साउंड सुनाई देती है वो हमारी फर्स्ट डायस्टोलिक साउंड होती है, या उसे हम बोलते हैं डायस्टोलिक प्रेशर। फेज 5, द लास्ट साउंड हर्ड बिफोर अ पीरियड ऑफ कंटिन्यूस साइलेंस। द प्रेशर एट विच लास्ट साउंड इज हर्ड इज सेकेंड डायस्टोलिक प्रेशर। फेज 5 मतलब जब हमारा साइलेंस से पहले जो हमें साउंड सुनाई देती है उस टाइम पे जो प्रेशर होता है वो हमारा सेकेंड डायस्टोलिक प्रेशर होता है। ठीक है, और वो जो साउंड सुनाई देती है वो हमारी फेज 5 की साउंड होती है। जैसे हम पिक्चर में देख सकते हैं, हमने स्टार्ट किया हमारे फेज़ 1 में 120 पे हमारा थर्ड टाइप की साउंड सुनाई देगी, 110 पे आएंगे, 110 से 100 के बीच में हमारा जब आएगा तो बहुत ही स्विचिंग टाइप की साउंड आएगी। फिर ठीक है, जब 100 से 90 के जब प्रेशर पहुंचेगा तो बहुत ही सॉफ्टर साउंड आएगी, मतलब जैसे हमारी टैपिंग टाइप की साउंड बहुत क्लियर आएगी। फिर जब 90 से 80 के बीच में आएंगे तो हमारी साउंड बीच में डिसअपियर होना चालू हो जाएगी। ठीक है, उसके बाद 80 से नीचे जब हम जाएंगे तो वहाँ पे साइलेंस आ जाएगा बिल्कुल। ठीक है, आज का सेशन हम यहीं पेंड करते हैं। थैंक यू।